In this video we will learn about the heart sounds S3 and S4. So any sound that is beyond S1 and S2 is known as gallop rhythm. So S3 is ventricular gallop rhythm and S4 is atrial gallop rhythm. ठीक, तो S3 को हम बोलेंगे वेंट्रिकुलर गैलप रिदम और S4 को हम बोलेंगे एट्रियल गैलप रिदम। अब देखते हैं हम कि S3 और S4 जो है वो प्रोड्यूस कहाँ पे होंगी और विद रिलेशन टू S1 एंड S2 इनकी क्या लोकेशन रहेगी। ठीक, तो सबसे पहले देखते हैं हम S3। जैसा कि आपको सबको पता है कि सबसे पहले अगर हम कार्डियक साइकिल की बात करें, कार्डियक साइकिल में हमारे पास सबसे पहले आएगा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, ठीक, जिसके बाद हमारा होगा वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर डायस्टोले और फिर से हमारा होगा एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। ठीक, जब हमारा एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा उसके बाद हमारे पास वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगी। जब हमारे पास वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगी तब हमारे पास प्रोड्यूस होगी S1। ठीक, और जो हमारे पास S2 है वो प्रोड्यूस होगी वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे। ये हमारा आ गया S1, फिर हमारा आ गया S2। S2 प्रोड्यूस होगा हमारे पास माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोजर की वजह से, और S2 हमारा प्रोड्यूस होगा हमारे पास आयोटिक और हमारे पास पल्मोनरी वाल्व के क्लोजर से। ठीक, जो हमारा S3 है वो हम देख पा रहे हैं कि जैसे ही हमारा S2 होगा, S2 के तुरंत बाद ही हमारे पास S3 जो है वो प्रोड्यूस होगा। जैसे ही हमारा S2 हुआ, S2 के तुरंत बाद ही हमारे पास S3 प्रोड्यूस होता है, और जो हमारा S4 है वो हमारा कहाँ पे प्रोड्यूस होगा, S1 से पहले। ठीक, ये चीज़ आप याद रखें। अब मैं बताऊंगा कि ऐसा क्यों होगा और आप इसको याद कैसे रख सकते हैं। सबसे पहले तो हमें पता है कि जब हमारे पास पहले हम ये देखते हैं फिर हम आगे देखेंगे। जब हमारे पास S3 के प्रोडक्शन के लिए हमारे पास कुछ प्री रिक्विजिट कंडीशंस हैं, वो हमारे पास फॉलो होनी ज़रूरी है और वो होनी चाहिए, तभी हमारे पास S3 जो है वो प्रोड्यूस होगा। उसमें से पहली कंडीशन ये है कि जो हमारे पास वेंट्रिकल हैं वो हमारे पास डायलेट होना चाहिए और हमारे पास कंप्लाइंट होना चाहिए। कंप्लाइंट का मतलब ये हो गया कि हमारे पास इजी स्ट्रेचेबल होना चाहिए, मतलब वो स्टिफ नहीं है, अपोजिट टू स्टिफ। ठीक, और हमारे पास S4 के लिए ये है कि S4 के लिए हमारे पास जो वेंट्रिकल है वो नॉन कंप्लाइंट होना चाहिए, मतलब वो स्टिफ होना चाहिए। ये चीज़ आप याद रखें। प्री रिक्विजिट कंडीशंस क्या है हमारे पास S3 S4 के लिए। S3 के लिए है कि जो हमारे पास वेंट्रिकल है वो एक तो डायलेटेड होना चाहिए और दूसरा वो कंप्लाइंट होना चाहिए। ठीक, कंप्लाइंट मतलब इजी स्ट्रेचेबल होना चाहिए। S4 के लिए ये है कि इसमें हमारे पास जो वेंट्रिकल है वो नॉन कंप्लाइंट होना चाहिए, बट इसमें जो हमारे पास एट्रिया है वो नॉर्मल वर्किंग करेगा। ठीक, क्योंकि इसमें एट्रिया जो है वो हम देख पा रहे हैं ब्लड जो है वो पुश करेगा कहाँ पे, वेंट्रिकल में। अब देखते हैं अगर हम S3 की बात करें तो S3 में हमारे पास क्या होगा कि डायलेटेड जो हमारे पास कंप्लाइंट वेंट्रिकल है वो होना ज़रूरी है, जैसे हमने देखा। अब क्या होगा हमारे पास ड्यूरिंग डायस्टोल के टाइम क्या होगा, ये अगर हमारा क्या है, ये हमारा अगर मान लो ये हमारे पास लेफ़्ट एट्रियम है, ये हमारे पास लेफ़्ट वेंट्रिकल है। अब क्या होगा जब हमारे पास ब्लड नीचे आएगा, मैंने आपको बताया ये वेंट्रिकल क्या हो चुका है, डायलेट हो चुका है। अब जब ब्लड हमारे पास नीचे आएगा तो ये हमारे पास ब्लड जो है इसकी वॉल्स पे टकराएगा। वेंट्रिकल हमारे पास क्यों डायलेट हुआ, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी यहाँ पे वॉल्यूम ओवरलोड था। ठीक, अब हमारे पास यहाँ पे ऑलरेडी वॉल्यूम ओवरलोड था, तो जब हमारे पास एक हाई वॉल्यूम में ब्लड हमारे पास आके वेंट्रिकल्स की वॉल पे जब टकराएगा तो इसके
उसकी वॉल्स पे टकराएगा तो यहाँ पे हमारे पास एक वाइब्रेशन प्रोड्यूस होगी। इसी वाइब्रेशन की वजह से हमारे पास आएगा S3। आगे ही आपको मेरी बात समझ। वेंट्रिकल हमारे पास डायलेट हुआ है और इजी स्ट्रेचेबल है। जैसे ही हमारे पास हाई वॉल्यूम में ब्लड हमारे पास लेफ़्ट एट्रियम से लेफ़्ट वेंट्रिकल में आएगा तो हमारे पास क्या होगा, जो वाइब्रेशंस हैं, क्योंकि जो ब्लड है वो टकराएगा हमारे पास वेंट्रिकल की वॉल से, और जो हमारे पास वाइब्रेशंस है वो प्रोड्यूस होंगी और उन्हीं वाइब्रेशन से हमारे पास आएगा S3। अब देखते हैं होगा क्या। जैसे ही हमारे पास ये वाला वाल्व खुलेगा, लेफ़्ट एट्रियम और लेफ़्ट वेंट्रिकल के बीच में हमारे पास कौन सा वाल्व होगा, माइट्रल वाल्व MV। ये वाल्व हमारा कब खुलेगा, देखिए ये वाल्व हमारा खुलेगा S2 के बाद। S2 में क्या होगा हमारे पास, S2 हमारे पास प्रोड्यूस होगा जब हमारे पास वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद। वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या होगा, ब्लड हमारे पास पुश होगा, उसके बाद वेंट्रिकल का प्रेशर कम होगा, तो हमारे पास जो आयोटिक और पल्मोनरी वाल्व है वो क्लोज होगा, तो हमारे पास आएगा S2। जब वो वाल्व हमारे पास क्लोज होगा, आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के बाद जब हमारे पास माइट्रल वाल्व ओपन होगा, माइट्रल वाल्व ओपन होगा, S2 के बाद ओपन होगा, ये बात याद रखें, S2 के बाद ओपन होगा तो हमारे पास क्या प्रोड्यूस होगा, S3। यही चीज़ ये है कि जब हमारे पास S3 कहाँ पे प्रोड्यूस होगा, S2 के बाद, ये मैंने आपको यहाँ पे बताया। अब देखते हैं S4 में क्या होगा। S4 में मैंने आपको बताया कि जो हमारे पास एट्रिया है वो पुश करेगा ब्लड को स्टिफ वेंट्रिकल में। अब क्या होगा कि जब हमारे पास एट्रिया जो है वो फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करेगा, क्योंकि जो वेंट्रिकल है वो डायलेट नहीं हो रहा अच्छे से, ठीक है। जब वेंट्रिकल एट्रिया हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करेगा, पुश करेगा ब्लड को, तो हमारे पास क्या होगा कि वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होंगी। यही वाइब्रेशंस जो हैं ये हमारे पास बनाएंगी S4। एग्जैक्टली आपको समझ आया। देखो हमने बोला कि लेफ़्ट एट्रियम से ब्लड जो आएगा ये ब्लड पैसिवली आएगा, ठीक है, नॉर्मली कॉन्ट्रैक्शन से नहीं आएगा। ये ब्लड पैसिवली आएगा तो हमारे पास क्या होगा हमारे पास वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होंगी, उसकी वजह से S3 आएगा। यही जब हमारे पास लेफ़्ट एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, बट इस टाइम हमारे पास ये होगा, ये हमारे पास स्टिफ होगा। S4 के केस में स्टिफ होगा तो हमारे पास क्या प्रोड्यूस होगा, S4। अब ये जो स्टिफनेस है, देखो जैसे ही हमारे पास एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रिया के कॉन्ट्रैक्शन के बाद हमारे पास क्या होगा, S1 होगा। क्या होता है जब हमारे पास, मान लो ये हमारे पास एट्रिया हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करेगा, एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट किया, हमारे पास जो माइट्रल वाल्व और हमारे पास ट्राइकस्पिड वाल्व है वो ओपन है इस टाइम। जब एट्रिया हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ब्लड सारा पुश हुआ कहाँ पे, वेंट्रिकल्स में। अब वेंट्रिकुलर जो प्रेशर है वो राइज करेगा और हमारे पास ये वाल्व हमारे पास क्लोज होंगे, तो हमारे पास आएगा S1, ठीक। अब देखें कि जब हमारे पास एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा तब हमारे पास क्या आएगा, S4 आया, और S4 के थोड़ी देर बाद ही हमारे पास S1 आने वाला है, हमें पता है। तो इसलिए जो हमारे पास S4 है वो हमारे पास कब आएगा, S1 से पहले। अब आपको मेरी बात समझ आ गई होगी कि जो S2 है वो आएगा थोड़ी देर बाद, जस्ट आफ्टर S2, और जो हमारे पास S4 है वो आएगा जस्ट बिफोर S1, ठीक। अब देखते हैं इसके कॉजेज़ क्या क्या हैं। पहली चीज़ तो ये है कि जो हमारे पास S3 है वो हमारे पास फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है और पैथोलॉजिकल भी हो सकता है। और जनरली अगर हमारे पास फिजियोलॉजिकल है तो हमारे पास जो बिलो 35 ईयर्स में हमारे पास ये देखने को मिलेगा। जनरली हमारे पास जो इंडिविजुअल्स होंगे बिलो 35 ईयर्स, उनमें हमारे पास S3 प्रेजेंट हो सकता है। किन किन में हो सकता है, बच्चों में हो सकता है, यंग एडल्ट्स में हो सकता है, प्रेगनेंसी के टाइम भी हो सकता है, क्योंकि इसमें हमारे पास क्या है, इन सारी कंडीशंस में हमारे पास, बच्चों में देखो मेटाबॉलिज्म तेज़ होता है तो प्रेशर हमारे पास हाई होगा, ठीक। यंग एथलीट्स और एडल्ट्स में भी यही होता है कि हमारे पास जो प्रेशर नहीं, जो हमारे पास वॉल्यूम है, और हमारे पास कई बार जो वेंट्रिकल है वो डायलेट हो चुके होते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, जैसे एथलीट्स के केस में हो गया, ठीक। तो उस केस में हमें S3 हमारे पास प्रोड्यूस हो सकती है। अगर हम पैथोलॉजिकल S3 की बात करें, जैसे हमारे पास हार्ट फेलियर में वेंट्रिकल डायलेट होता है, डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में भी हमारे पास वेंट्रिकल डायलेट होगा, MR-AR के केस में भी हमारे पास वेंट्रिकल डायलेट होगा, ठीक। ऑन दी अदर हैंड अगर हम S4 की बात करें तो ये हमारे पास ऑलवेज़ क्या होगा, पैथोलॉजिकल होगा। इसमें हमारे पास कभी भी हमारे पास फिजियोलॉजिकल S4 नहीं होगा। किस केस में होगा, हाइपरटेंशन के केस में होगा, एओर्टिक स्टेनोसिस के केस में होगा,
हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी के केस में होगा। S3 हमारे पास होगा डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी के केस में। S4 हमारे पास होगा हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी के केस में। S4 हमारे पास AS में होगा एयोर्टिक स्टेनोसिस में। S3 हमारे पास होगा MR और AR के केस में। एक चीज़ याद रखें कि जब हमारे पास एट्रियल फिब्रिलेशन होगा तो उस केस में हमारे पास S4 एब्सेंट होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि S4 के लिए हमारे पास एट्रिया का जो कॉन्ट्रैक्ट होना ज़रूरी है। एट्रिया का कॉन्ट्रैक्ट और जो एट्रिया वो हेल्दी होना चाहिए। बट AFib के केस में जो एट्रिया वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाएगा तो हमारे पास S4 जो है उस केस में हमारे पास नहीं होगा। मैंने बताया कि S3 जो है हमारे पास वो वॉल्यूम ओवरलोड की वजह से होता है इन जनरली, बट जो S4 है वो हमारे पास किसकी वजह से होगा? प्रेशर ओवरलोड की वजह से होगा। अब देखते हैं इसको हम ऑस्कल्टेट कैसे करेंगे। ऑस्कल्टेशन के लिए इसमें हमारे पास सबसे पहले तो ये याद रखें कि ये हमारे पास दोनों लो पिच्ड हार्ट साउंड्स हैं, ठीक है। लो पिच्ड हार्ट साउंड्स है तो इसको हम बेल ऑफ स्टेथोस्कोप से सुनेंगे। बेल ऑफ स्टेथोस्कोप से सुनेंगे और पेशेंट को हम एडवाइस करेंगे कि वो लेफ़्ट लेटरल पोजीशन में रहे, उस केस में हम इसको ऑस्कल्टेट करेंगे। S3 है जो हमारा वो भी अपेक्स में हमारे पास ऑस्कल्टेट होगा और S4 भी हमारे पास अपेक्स में ऑस्कल्टेट होगा। अपेक्स हमारा होता है कहाँ पे? ये होता है हमारे पास 5th इंटरकोस्टल स्पेस मिड क्लेविकुलर लाइन को हम क्या बोलते हैं? एपेक्स। इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।